फ्रेंड्स, ये आप MT1608 का मॉड्यूल देख सकते हैं। इसमें देखिए ड्राइवर में कितना सारा पेंट कर दिया, सारा रेजिस्टेंस जल गया था। इसका सारा का सारा ट्रांजिस्टर ये शॉर्ट सर्किट मिला है, ये सही नहीं मिला। इसमें देख सकते हैं वहाँ का 1 किलो रेजिस्टेंस था तो वो भी जल गया है। यहाँ छोटे छोटे देख सकते हैं, जैसे आप प्रिंट भी देख सकते हैं। मतलब कितना डेड एम्पलीफायर रहे वो ओरिजिनल मॉड्यूल बन ही जाता है।